अगर तुमने वीडियो पसंद की है ना, तो एक जादू की तरह जल्दी से लाइक का बटन दबा दो और कमेंट में जरूर बताओ चिड़िया ज्यादा प्यारी है या चुड़ैल। और हाँ, अगर मजेदार और कहानियां सुननी हैं तो तुरंत चैनल को सब्सक्राइब करो, वरना चुड़ैल तुम्हारे सपने में आ जाएगी। जादुई दुनिया में चिड़िया और चुड़ैल के बीच की लड़ाई देखने का वक्त आ गया है। यह कहानी एक नई रहस्य की शुरुआत है, जहां हर मोड़ पर जादू और रोमांच है।